हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल ऑल इन वन टेक्नोलॉजीज़ में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फ्रेंड्स साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे हमारे आने वाले नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप पर पहुंचते रहें। दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक अनोखा वीडियो, एक अनोखी टेक्निक के साथ। बहुत से लोगों ने हमसे ये सवाल पूछे थे कि जब हम कोई भी रिकॉर्डिंग करते हैं अपने लैपटॉप से तो उसमें बैकग्राउंड नॉइज़ बहुत ज़्यादा आती है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, उस बैकग्राउंड नॉइज़ को कम करने के लिए हम लाए हैं आपके लिए एक अनोखा तरीका। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, ये देखिए मेरी लैपटॉप स्क्रीन पर, यहाँ पर जिसको हम टास्क बार कहते हैं, लैपटॉप स्क्रीन की टास्क बार पर देख सकते हैं आप एक स्पीकर का आइकॉन बना हुआ आ रहा है, लिखा है स्पीकर 68%। ठीक है दोस्तों, इस आइकॉन पर राइट क्लिक कीजिए। राइट क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिसमें से आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है रिकॉर्डिंग डिवाइसेस। ठीक है दोस्तों, कंसेप्ट स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि कुछ चीज़ों को आपको भी ध्यान में रखना होगा। जैसे आपका माइक बहुत अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। दूसरी चीज़, आप एक ऐसे रूम में बैठे हो जहाँ पर फालतू की चीज़ें या उधर उधर की आवाज़ें नहीं आ रही हों। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है साउंड नेम से, और यहाँ पर कुछ ऑप्शंस हैं, प्लेबैक, रिकॉर्डिंग, साउंड्स एंड कम्युनिकेशंस। ठीक है दोस्तों, आपको रिकॉर्डिंग ऑप्शन में जाना है। रिकॉर्डिंग ऑप्शन सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर एक माइक्रोफोन का आपको आइकॉन बना हुआ दिखाई दे रहा होगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये वो माइक्रोफोन है जो आप यूज़ कर रहे हैं। आपको कुछ नहीं करना है, इस पर डबल क्लिक करना है। ठीक है फ्रेंड्स, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अगर यहाँ पर एक ऑप्शन है लिसन ऑप्शन। ठीक है, अगर आप खुद की वॉइस सुनना भी चाहते हैं रिकॉर्डिंग के साथ साथ, तो यहाँ पर लिसन ऑप्शन में आप क्लिक कर सकते हैं। इस चेक बॉक्स पर क्लिक करने के बाद आपको आपकी आवाज़ भी सुनाई देने लगेगी। उसके बाद आपको क्या करना है, लेवल्स में जाना है। लेवल्स में जाकर के आपको माइक्रोफोन की आवाज़ को कम से कम सेट कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे माइक्रोफोन की आवाज़ हमने यहाँ सेट की हुई है 33, और माइक्रोफोन बूस्ट किया हुआ है बिल्कुल 0 dB पर। तो इससे क्या होगा, आपकी बैकग्राउंड नॉइज़ कम हो जाएगी। एक बार इस तरीके को आजमा कर देखें। इट्स अ वेरी गुड टेक्निक एंड वेरी हेल्पफुल फॉर दोज पीपल्स जो रिकॉर्डिंग करते हैं। ठीक है, ये इतनी सेटिंग करने के बाद ओके कीजिए। ओके कीजिए और आप देख सकते हैं रिकॉर्ड करने के बाद कि बैकग्राउंड नॉइज़ बिल्कुल नहीं आएंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बहुत बहुत धन्यवाद। लगातार हम ऐसे ही वीडियो डालते रहेंगे, पोस्ट करते रहेंगे, और आप प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और शेयर कीजिए हमारी वीडियोस को और लाइक करते रहिए। थैंक यू, थैंक्स।